How do we go about it is that what has been the magnitude, what has been the effort of all of us together. चार एम्स की हमने बात की थी जब हम शुरू किए थे इलेक्शन, मसल, मीडिया, मिस इन्फॉर्मेशन. तो उन चार एम में एमसीसी, उनमें क्या हुआ, कैसा रहा, आपको रिपोर्ट करेंगे. और काउंटिंग के बारे में जितनी बातें, उसकी प्रिपेयर्डनेस क्या है, उसके बारे में भी बात करेंगे. तो फ्रेंड्स, इट्स ए मिरेकल व्हाट हैड हैपेंड. वील ट्राई एंड टॉक अबाउट इट मोर. एंड आई एम श्योर ऑल ऑफ यू हैव बीन राइटिंग अबाउट इट, ऑल ऑफ यू हैव visited the ground also, seen the polling stations for yourself, and have been part of us. We have walked together, whatever had happened in these last 3 months. Let's see what had happened. So the first major story, we have created a world record of 642 million proud Indian voters. This is a historic moment for all of us, for the nation as a whole. 642 ever anywhere in the world in any of the electoral exercise, that's what is the number of voters. And this is, just to give you some small statistics, this is 1.5 times of the voters of all G7 countries, US, UK, France, Germany, Italy, Japan, Canada, all put together. We are comparing voters, not electors. And it is 2.5 times of the voters of 27 countries in the EU. That has been the incredible power of the voters of India. Let's see what happened next. There are 312 million proud women voters. This is also the highest ever in the world. It is larger than the 2019 elections, both the total and the women voters. So this we feel is the moment that we must cherish, we must celebrate, and we want to give them a standing ovation to all our voters by this. I would ask all of you to join and hand. These are, you are all our voters. So we thank you all. We salute all our voters, all our women voters who have really come and voted in this election, including all of you. You have also voted. I know many of you. I personally know the experiences which you have had on the polling station. Let's see what happened next. 85 plus in PWD voters, we again salute them. We again salute them. It has also not happened ever. Unke ghar ghar jaake humne vote liya, aur aapke bhi ghar mein kahin na kahin aas paas mein kisi na kisi buzurg ne vote diya hoga, jiski wajah se वो भी हमारे इसमें पार्टिसिपेट कर पाए. सो दीज आर द इनक्रेडिबल स्टोरीज ऑन द पॉजिटिव नोट विच वी वांट टू टेल यू. और जहां वुमेन का प्रश्न आया, मैंने पूछे वोटर्स दिखाए थे, हमने पूरे चुनाव में ये कोशिश की कि वुमेन डिग्निटी पे कोई भी वर्ड किसी के मुंह से पॉलिटिकल पर्सन के ना निकलने पाए. अगर निकल भी गया तो उसको हम इतनी स्ट्रांग नैरेटिव और इतना स्ट्रांग वर्डेड एडवाइजरी दी है, वी फील that in times to come the political parties would also learn, the candidates would also learn to not utter a undignified word against the women of our nation. This is what we have attempted to settle by giving advisories, and we hope that this is not only during elections in political parties, but the discourse against women would be generally respected and would be in a different tenor. Friends, होम वोटिंग में जिन लोगों ने हमारे साथ वोट दिया, ये हमारे लोकतंत्र के गणनायक हैं. आजादी के पहले का भारत इन्होंने देखा है, और पिछले 70 सालों में इन्होंने देश की एक एक चीज में, तरक्की में और कार्य में भाग लिया है. इनको भी हम दिल से नमन करते हैं कि इतने दिल से इन्होंने हमारे इलेक्शंस में भाग लिया. और हमारा तजुर्बा यह कहता है कि जब हमने सबके घर में पर्ची बांटी कि आपको 12D भरना है, लेकिन मेजॉरिटी ने हमसे यह कहा कि हम बूथ पर आना चाहते हैं. वी वॉन्ट टू सेलिब्रेट, वी हैव बीन गोइंग टू द बूथ, वी वॉन्ट टू गो टू द बूथ, एंड दैट्स द स्पिरिट. और हम समझते हैं कि इससे आने वाले समय में यूथ भी इससे प्रेरणा लेंगे. सो जस्ट टू क्विकली शो यू हाउ मच ऑफ द वर्क वॉज इन्वॉल्व इन दिस, जस्ट सी
we have told you about 1.5 crore polling and security personnel, but there were around 68,000 monitoring teams. वो क्या कर रही थी ये भी मैं आगे बताऊंगा आपको. तो ये साइलेंट स्टोरी है जो बैकग्राउंड में चल रही थी और दो तीन महीने के नैरेटिव में ये कहीं आती ही नहीं है. खो जाती है. कहां खो जाती है? 135 स्पेशल ट्रेन चल रही थी जो फोर्सेस को इधर से उधर लेके जा रही थी. 4 लाख से ऊपर व्हीकल, 1692 से ऊपर की सॉर्टीज जो पोलिंग पार्टीज को अंदर में जंगल में पहाड़ पे लेके जा रही थी. अनसंग हीरोज ऑफ आर इलेक्शंस. एंड इट्स ए मैटर ऑफ सीरियस रिसर्च एंड स्टडी कि ये लोग 1.5 करोड़ 50-60 लाख लोग जो बिल्कुल पोलिंग कराते हैं, ये अलग अलग डिपार्टमेंट से आते हैं, आपस में मिल जाते हैं और एक दिन पहले मिलते हैं और अचानक से एक जैसा 10-10.5 लाख बूथ पे एक इलेक्शन रिजल्ट इलेक्शन प्रोसेस को कंप्लीट कर लेते हैं. हम लोग आपस में अगर 5 लोग किसी डिफरेंट ऑफिस से आके मिलके बैठे हैं तो कितनी भी ट्रेनिंग कर लें तो आप समझ सकते हैं कि कितनी देर लगाएंगे एक काम को करने में. और ये पोलिंग स्टेशन पे जाके और किस तरह से जाते हैं ये हम बताएंगे. तो इनको अभी हम सम्मान करना चाहते हैं बहुत अधिक. आपको दिखाता हूं कि इनकी वीडियो क्या करते हैं ये. कैन वी शो द वीडियो? साउंड ऑडियंस ऑफ आवर डेमोक्रेसी, फ्रॉम ऑर्गेनाइजिंग पोलिंग मटेरियल्स to strategizing logistics, ECI officials meticulously plan every step, overcoming any challenge to ensure that democracy flourishes, where roads won't take us. So that they can also vote, and their voting was also record. We abolished Form M, which was cumbersome. We also abolished, for those who are staying outside the state, the process of gazetted officers attestation and allowed self-attestation. जितना इजी कर सकते थे उतना किया और 26 स्पेशल पोलिंग स्टेशन बना के उनको भी वोट करना सिखाया. सी नेक्स्ट व्हाट इज हैपनिंग. दीज आर दी रियल सक्सेस स्टोरीज ऑफ द कंट्री. मणिपुर, हमने 94 स्पेशल पोलिंग स्टेशन बनाए 10 डिस्ट्रिक्ट्स में एंड डिस्पाइट द फॉल्ट लाइन्स विच एग्जिस्ट इन दैट स्टेट, हमारे साथ आके 71.96% इनर मणिपुर एंड 51.72 आउटर मणिपुर में इन पोलिंग स्टेशन में वोटिंग हुई. पीपल आर ईगर एंड नो मेजर इंसिडेंट ऑफ वायलेंस. दिस इज वॉट इज द सक्सेस स्टोरी ऑफ द इलेक्शन प्रोसेस विच इज हैपेंड. लेट्स सी द इंक्लूसिविटी पार्ट, जो कि अक्सर शहरों की चमक धमक में ध्यान में नहीं आता. Persons with particularly vulnerable tribal groups, STs, participated in large number. We saw the festival of democracy really happening in those places. The champagnes voted for the first time. आपने हमने pictures दी हैं सबके लिए. हमारी website पे बहुत high resolution photos हैं. कभी कभी उनको देखिए, इस्तेमाल करिए, you would really love it. कुछ villages और helmets LW areas में ऐसे थे जहाँ पहली बार voting हुई. If I can name them, 126 villages and 199 hamlets with 100 polling stations in Sarguja with Pahari Korvas as the particularly vulnerable tribal group voted overwhelmingly, more than 88%. This is the success story of the Indian elections. Every corner, every place, irrespective of the strata, everybody participated, voted. This is what it is. Senior citizens, PWDs, transgenders, everyone. Friends, I will also very quickly show you how much of the effort we made this time, and also want to thank all of those who worked with us pro bono. Large number of agencies worked with us pro bono. We didn't spend money on them, and they were so forthcoming in this. आगे बढ़के हमसे कह के हिस्सा ले रहे थे. देखिए एक झलक देखिए. कोई भी मेजर ब्रांड और कोई भी स्टार्टअप ऐसा नहीं बचा जिसने हमसे आके ना पूछा हो, खुद से ना सपोर्ट किया हो. हमें थोड़ा सा उनको एक रेस्पेक्ट देनी थी बस, जो हमने मीटिंग करके दी. एंड एवरीवन पार्टिसिपेटेड. आईपीएल मैचेस, भारत रत्न मिस्टर सचिन तेंदुलकर, 16,000 पेट्रोल पंप्स ऑफ द कंट्री, एयरलाइंस, इंडियन पोस्ट, इंडियन रेलवेज, आपने सबने देखा होगा.
किसी भी रेल पेट्रोल पंप पे जाइए, अभी भी सब पे आपको भरा मिले, ऑल फ्री ऑफ कॉस्ट, ऑल प्रो बोनो, एंड वी थैंक ऑल ऑफ देम. ऑल दी दीज आर जस्ट द पिक्चर्स ऑफ दोज काइंड ऑफ थिंग्स. द एंटायर ट्रेन बीइंग पोस्टेड, द सेलिब्रिटीज, हु इज नॉट द सेलिब्रिटी हु हैज नॉट वर्क विद अस दिस टाइम प्रो बोनो. वी थैंक ऑल ऑफ देम, एंड दिस शोज द लेयरिंग ऑफ द डेमोक्रेसी, दिस शोज द स्ट्रेंथ ऑफ द डेमोक्रेसी दैट पीपल वॉन्ट टू पार्टिसिपेट.